ए वाओ! देख सकते हैं अपना मिलिट्री वाला ट्रक। ओह! अपना मिलिट्री वाला ट्रक देख सकते हैं पानी में, तो आज चलाएँगे पानी में अपना मिलिट्री वाला ट्रक। वाओ! तो देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से अपना मिलिट्री वाला ट्रक पानी में चल रहा है। ओह नो! देख सकते हैं वाओ! तो चलो बच्चों किस-किस को पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देख सकते हैं कितने खतरनाक तरीके से अपना मिलिट्री वाला ट्रक पानी में से बाहर आ चुका है। वाओ! तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया।